हेलो दोस्तों, ये है CRT टीवी की बेस प्लेट। तो इसमें देखिए यहाँ पे 180 वोल्ट की लाइन में जो रजिस्टेंस लगे रहते हैं, ये 3 रजिस्टेंस, तो इनकी वैल्यू मैं आपको बताऊंगा और इसकी जगह आप कितने ओम्स तक के रजिस्टेंस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी इसमें ये 12 किलो ओम्स के रजिस्टेंस लगा हुआ है। तो आप यहाँ पे 12K से लेके 15K तक का रजिस्टेंस यूज़ कर सकते हैं। 15K का भी इसमें काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो अभी इसमें 12K का लगा हुआ है। और यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है ये है 2482। तीनों ट्रांजिस्टर रेड ग्रीन ब्लू के 2482 है। और यहाँ पे आप 15 से लेके 12 तक के का रजिस्टेंस, तो आपको रजिस्टेंस किलो ओम्स में यूज़ करना है यहाँ पे।